ये है MK-38 बुशमास्टर मशीन गन जिसे बनाया है इसराइली असला साज कंपनी राफ़ेल ने। और ये अमेरिकन नेवी के लिए खसूसी तौर पर तैयार की गई एक ऐसी मशीन गन है, एक ऐसा मशीन गन सिस्टम है जो कि बड़े नेवी जहाज़ों को छोटी कश्तियों के हमलों से बचाने के लिए तैयार किया गया है। ये काम किस तरह करती है कि ये एक रिमोट कंट्रोल सिस्टम है और इसे मैनुअल तरीके से भी चलाया जा सकता है, यानी कि रिमोट कंट्रोल के साथ भी आप चला सकते हैं और एक आम बंदा, एक फ़ौजी भी उसे अपने हाथों से ऑपरेट कर सकता है। इसकी रेंज जो है वो 1.5 किलोमीटर्स है। 1.5 किलोमीटर तक ये फायर मार सकती है और रेंज कवर कर सकती है अपनी।